ये मैंने अमेजन से ये TP लिंक की मॉडल नंबर TLWN727N वायरलेस एंड USB अडेप्टर मंगवाया, जिसे मैं वाईफाई रिसीवर भी कह सकता हूँ। ये वाईफाई रिसीविंग का काम करेगा। इसे आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में चला सकते हैं। उसके साथ में इसके अंदर से ये एक CD मिली, जिससे हम इंस्टॉल कर सकते हैं, और मैनुअल मिला, और इसके साथ में ये TP लिंक की वाईफाई अडेप्टर, जिसे हम वाईफाई रिसीवर भी बोल सकते हैं, ये मिला। ये अभी मैं अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करूँगा। कैसे करूँगा ये मैं आपको दिखाता हूँ। आइए मेरे साथ। ये मैंने पहले मैनुअल पढ़ने के बाद मैंने इसे जिस जगह पर पेन ड्राइव लगाया जाता है उस जगह पे मैंने इसे इस तरह से लगा दिया। अभी देखिए कंप्यूटर में वेलकम टू दी फाउंड, इसमें आप जैसे मैनुअल में कहा गया है कैंसिल करने के लिए कहा गया है, इसीलिए मैं इसे कैंसिल कर दिया। अभी ये जो CD है इसे मैं कंप्यूटर में डाल के इंस्टॉल करूँगा। ये मैंने बहुत छोटी सी CD है। ये मैंने ये CD निकाल करके इसे इसमें इंसर्ट किया। ये मैंने इंसर्ट किया। अब कंप्यूटर में इसका पॉपअप आएगा। हाँ, CD जो है वो रीड हो रहा है। ये आ गया। अब इसे ऑटो रन करता हूँ। ये है ऑटो रन, इसे ऑटो रन करता हूँ। ऑटो रन आ गया। अब उस पर ये जो हमारा मॉडल है 727N, उसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। इंस्टॉल ड्राइवर, ये इंस्टॉल ड्राइवर में क्लिक किया। अब ये इंस्टॉल हो रहा है। उसके बाद जैसे जैसे इसमें इंस्ट्रक्शन मिलेगा वैसे वैसे मैं आगे बढ़ते जाऊंगा। अभी इंस्टॉल हो रहा है। आगे देखिए फिर क्या होता है। हाँ, उसके बाद फिर ये नेक्स्ट आ गया। वेलकम टू द इंस्टॉल सील्ड विजार्ड फॉर TP लिंक वायरलेस कॉन्फ़िगरेशन यूटिलिटी एंड ड्राइवर। द इंस्टॉल सील्ड विजार्ड विल इंस्टॉल TP लिंक वायरलेस कॉन्फ़िगरेशन यूटिलिटी एंड ड्राइवर ऑन योर कंप्यूटर। टू कंटिन्यू क्लिक नेक्स्ट। ये नेक्स्ट मैंने किया। सर्चिंग कार्ड आ रहा है ना। अब उसके बाद क्लिक द टाइप ऑफ सेटअप यू प्रीफर। इंस्टॉल TP लिंक वायरलेस कॉन्फ़िगरेशन यूटिलिटी एंड ड्राइवर। चूज दिस ऑप्शन टू इंस्टॉल द ड्राइवर ओनली। Without installing the client utility, this is the recommended option. Choose this option to install the driver only. तो ये नेक्स्ट मैंने किया। नेक्स्ट मैंने कर दिया। अभी ये इंस्टॉल हो रहा है।
स्टॉलिंग, ये स्टॉल हो रहा है, स्टॉलिंग द ड्राइवर। अभी स्टॉल चल ही रहा है। हाँ, अब ये इंस्टॉल हो गया। इसका क्या मतलब है? अब इसे ए आ गया, इंस्टॉल सीट विजार्ड, इंस्टॉल विजार्ड हैज़ फिनिश्ड इंस्टॉलेशन, क्लिक फिनिश टू एग्जिट द विजार्ड। ये मैंने फिनिश पर क्लिक किया, ये फिनिश पे क्लिक किया और ये मैंने एग्जिट किया। आर यू श्योर यू वांट टू क्विट? यस। अब इसमें इंस्टॉल तो हो गया है, कहाँ पे है? अब उसके बाद मैं ये सीडी को बाहर निकाल लेता हूँ। ये मैंने बाहर निकाल लिया। ये मैंने बाहर निकाल लिया। ये जो टीपी लिंक अडेप्टर है वो अपनी जगह पे लगा हुआ है। अभी देखिए यहाँ पे वायरलेस नेटवर्क्स डिटेक्टेड आना शुरू हो गया। 1 or more वायरलेस नेटवर्क आर इन रेंज ऑफ दिस कंप्यूटर, टू सी द लिस्ट ऑफ कनेक्ट क्लिक द मैसेज। ये मैंने इस पर क्लिक किया। डी लिंक, मैं अपने घर में BSNL का ब्रॉडबैंड यूज़ करता हूँ। अभी ब्रॉडबैंड का वायर जो है मेरे डेस्कटॉप से जुड़ा हुआ नहीं है, इसे मैं वाईफाई के थ्रू चलाऊँगा। तो चूज़ ए वायरलेस नेटवर्क, क्लिक एन आइटम इन द लिस्ट बिलो टू कनेक्ट टू ए वायरलेस नेटवर्क इन रेंज और टू गेट मोर इन्फॉर्मेशन। ये डी लिंक का दिखाना शुरू हो गया है। टू कनेक्ट दिस विजार्ड क्लिक कनेक्ट, यू माइट नीड टू इंटर एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो ये मैं यहाँ टावर भी दिखा रहा है, पूरा फुल टावर। तो ये मैं नीचे में कनेक्ट दिखा रहा है, इसे मैं कनेक्ट करता हूँ। ये कनेक्ट। अभी द नेटवर्क डीलिंग रिक्वायर्स ए नेटवर्क की, ऑल्सो कॉल्ड ए वेब की और WPA की। ए नेटवर्क की हेल्प्स प्रिवेंट अननोन intruders from connected to this network. Type the key and then click connect. Network key. अभी मैं ये पासवर्ड डाल रहा हूँ। हाँ, ये मैंने डाला। फिर से कंफर्म नेटवर्क की डाल दिया। अभी ये मैंने
कनेक्ट पे क्लिक किया। सर्चिंग द वायरलेस नेटवर्क इन रेंज। Click an item in the list below to connect to a wireless network in range or to get more information. A D-Link. Are you sure you wish to disconnect from the network D-Link? No. D-Link, ये आपको D-Link ये देखिए यहाँ पे कनेक्टेड दिखा रहा है ना, ये कनेक्ट हो गया। अब इसे मैं बंद कर दे रहा हूँ और इसके बाद ये गूगल क्रोम से मैं नेट चालू करने जा रहा हूँ। देखता हूँ कि ये चालू होता है कि नहीं। देखता हूँ ये चालू हो गया, ये चालू हो गया। अभी मैं जीमेल खोलता हूँ। ये देखिए जीमेल है ना, ये मेरा जीमेल है। ये मैं जीमेल खोल रहा हूँ। यहाँ पे पासवर्ड डालता हूँ 9 से। ये मैं साइन इन करता हूँ। साइन इन किया। ये देखिए ये मेरा जीमेल बहुत इजीली खुल गया। इंस्टॉल करने में कोई दिक्कत नहीं हुई और नेटवर्क वाईफाई के थ्रू मेरा नेटवर्क मेरे डेस्कटॉप से जुड़ गया। इसीलिए मैं आप सबों को रिकमेंड करता हूँ कि ये TP-Link वायरलेस एंड USB अडेप्टर मॉडल नंबर TLWN727N, ये बहुत बढ़िया है। इसे इंस्टॉल करने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। 3 इयर्स की वारंटी है। 150 Mbps इसका स्पीड है और ये किसी भी सॉफ्टवेयर पे चलता है। इसे आप रिकमेंड कर सकते हैं। मेरे तरफ से इसे 5 स्टार, इसे 5 स्टार देता हूँ और मैं फुल्ली आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि ये TP-Link बहुत यूज़फुल है और आप इजीली यूज़ कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं। धन्यवाद, थैंक यू।